मेरा दिल भी कितना पागल है। अरे मेरे लाला, सिर्फ तेरा दिल पागल नहीं है, तू खुद बहुत बड़ा पागल है। क्योंकि अगर तू ठीक होता ना तो आज तू बच्चे की उम्र में बच्चे नहीं कर रहा होता। बात तो सही है। वो आने वाली है या आने वाला है, कोई छोटे छोटे हाथों से हमारा संसार सजाने वाला है। अच्छा, अब देखा जो हमारे शहबाज भाई वो एक नंबर टॉप इंसान है, क्योंकि उन्हें पहले से पता है चाहे बेटी हो चाहे बेटा हो, उसे हम यूट्यूब पे दिखा के पैसे तो छाप ही लेंगे। This is business. तो चलो यार शहबाज भाई को रखते हैं साइड में, क्योंकि जो उन्हें बच्चों की जो फौज बना देगी, पर हमें तो अपनी खुद की फौज बना देगी ना। तो तुम मेरी वीडियो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब, ताकि तुम मेरी फौज में भर्ती हो सको। भाई ने बोला करने का तो करने का।